Hello my dear students, welcome to the class of mathematics by Maninder Singh Sidhu. And today we are starting a new chapter of class 10th mathematics, and that is system of linear equations in two variables. Now, what is a linear equation? Linear equation is something which has a degree 1. Here we are dealing with linear equation in two variables. So there will be two variables in total. So the linear equation hoti hai, uska graph hamesha straight line hota hai. We all know that. That's why they are called linear equation. इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? हम यहाँ पे सोल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन पढ़ेंगे, यानी लीनियर इक्वेशन का सोल्यूशन क्या होता है. उसके लिए हमें पहले यह जानना होगा कि सोल्यूशन का मीनिंग क्या है. सी, इफ वी हैव टू इक्वेशंस, देन द सोल्यूशन मीन्स द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन of two lines. The coordinates of the point where the two lines intersect each other is called solution of two linear equations. Now, how to find solution? Methods of solving mein aapko bata raha hoon. There are two broadly defined methods. First one is graphical method and the other one is algebraic method. Now, algebraic method is further divided into three types. First one is substitution. Second one is elimination, and the third one is cross multiplication method. Now, this method is also called Cramer's method. Now, one by one, I'm going to describe all the four methods which will be used in this chapter. So, before methods of solving, I would like to tell you one more thing. We can also judge the shape of the graph just by having small calculations in the equations before solving them. What are those ratios? If A1 by A2, the coefficients of x in both the equations, is not equal to B1 by B2. That means equations have unique solution. What does that mean? That means ye jo equations hai wo ek hi point pe ek dusre ke contact mein aayenge, yani there will be only one point of intersection. So inka jo graph hoga, that will be something like this. Is tarah ka graph hoga, ek point of intersection aayega. If A1 by A2 and B1 by B2 equal, but C1 by C2 equal now, that means equations have no solution. No solution, yani ki wo lines jo hain wo intersect kahi nahi karengi, they will be parallel to each other. There will be no point of intersection. And the third case, if A1 by A2 is equal to B1 by B2 and is equal to C1 by C2, yani tino ratios jo hai wo equal hai. So that means equations have infinite solutions. Infinite yani bahut sare solution hai, limitless hai, chalte hi rahenge, solution kabhi khatam nahi honge. To is tarah ki jo lines hongi wo kaisi hongi? That will be line on a line, यानी coincident lines होंगी, एक ही line के ऊपर दूसरी line चलेगी. तो ऐसी lines में कितने point of intersections होंगे? Uncountable, आप count नहीं कर सकते. तो ये होता है infinite solutions. अब मैं एक और चीज बता दूं, जब भी हमें equations का solution मिलता है, चाहे एक solution मिलता है चाहे infinite solution, ऐसी equations के solution को हम बोलते हैं consistent. So unique solution can be called consistent solution.
also infinite solutions can also be called consistent. No solution, since we do not have any solution, so this will be inconsistent. And what is the nature of graphs? First, unique solution ke case mein intersecting lines, right? And in case of no solution, there will be parallel lines. And in case of infinite solutions, there will be coincident lines, dependent lines bhi bol sakte hain. To ye hum pehle se hi equations ko judge karke pata laga sakte hain ki kis type ka solution hoga. Chaliye ab main methods pe chal raha hu. First of all, graphical method. I'm going to take graphical method. Now, one more thing, I'm going to take a common question for all the methods so that aap judge kar payenge ki solution same hi aata hai. So we have to solve, say 2x plus 3y is equal to 5 and 3x plus 2y is equal to 5. Or we can change the equation like this, slight change. Now I'm going to solve these two equations by all the four methods. सबसे पहले graphical method. Graphical method के लिए we will consider the first equation, which is 2x plus 3y is equal to 5. So as the name suggests, इस question में, इस method में हमें graph की जरूरत पड़ेगी. We have to plot this line on a graph. तो ग्राफ बनाने के लिए वी नीड अ सॉल्यूशन टेबल. एटलीस्ट थ्री सॉल्यूशंस आर रिक्वायर्ड. सॉल्यूशन टेबल कैसे बनाते हैं ये हमने नाइन्थ क्लास में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है. सो आई एम गोइंग टू टेक 3y ऑन अदर साइड एंड देन आई एम गोइंग टू टेक दिस 2 इन द डिनोमिनेटर ऑफ RHS. नाउ आई एम गोइंग टू रैंडमली सब्स्टिट्यूट सम होल नंबर्स एट द प्लेस ऑफ y. और हम होल नंबर की बजाय इंटीजर्स या फिर नेगेटिव या पॉजिटिव डेसिमल्स वाले नंबर्स भी पुट कर सकते हैं, फ्रैक्शनल भी पुट कर सकते हैं. सो फॉर द सेक ऑफ सिंपलिसिटी मैं यहाँ पे होल नंबर्स या इंटीजर्स पुट करूंगा. तो मैं एक जीरो पुट करता हूं यहाँ पे. इफ वी सब्स्टिट्यूट जीरो एट द प्लेस ऑफ वाई देन दिस होल टर्म विल बिकम जीरो. सो 5 माइनस 0 विल बी 5. 5 बाय 2 इज 2.5. So that means एक solution मुझे मिल चुका है इस line का. Now I'm going to put y is equal to 1. So if I take y is equal to 1, then this becomes 5 minus 3, which is 2. So 2 by 2 is 1. I'm going to take y is equal to minus 1. So if I take y is equal to minus 1, then minus 3 into minus 1 will become plus 3. So 5 plus 3 will become 8, and 8 by 2 is 4. Right, so now I'm going to plot this line on a graph. See, this we have x-axis, this is the positive direction of x-axis, this is negative direction of x-axis, this is positive direction of y and negative direction of y. The point of intersection is called origin, as you all know. So I'm going to take 4 points, minimum 4 points on both the axes on either direction. Now, when x is 2.5, y is 0. See, x 2.5 will be somewhere here and y is 0, so yahi point hai jo required hai. Hum is point ko is tarah se mark kar lenge. This is 2.5, 0. The next is x1 and y1. So when x is 1, y is also 1. So this will be the required point. Right? And when x is 4, y is minus 1. So when x is 4, y is minus 1, this will be here. So now I'm going to join all 3 points. See, ये तीनों पॉइंट्स जो हैं वो एक लाइन पे आने चाहिए. अगर लाइन पे नहीं आ रहे हैं तो दैट मीन्स यू हैव मेड सम मिस्टेक इन द कैलकुलेशन पार्ट.
राइट, क्योंकि लीनियर इक्वेशन का ग्राफ जो है वो लाइन होगा ही होगा. नाउ दिस इज द फर्स्ट लाइन, आई एम गोइंग टू राइट द इक्वेशन बिकॉज वी आर गोइंग टू ड्रॉ टू इक्वेशन ना, तो हमें आइडेंटिफाई करना होगा. तो मैं साथ में ही इक्वेशन लिख रहा हूं कि कौन से ग्राफ की इक्वेशन है. सो नाउ द नेक्स्ट, हियर आई हैव कंसीडर्ड इक्वेशन वन, आई एम कंसीडरिंग दिस एट इक्वेशन वन एंड दिस एज इक्वेशन टू. नाउ आई एम गोइंग टू कंसीडर इक्वेशन टू विच इज 3x माइनस 2y इज इक्वल टू 1. सी नाउ आई एम गोइंग टू टेक 3x on other side. मैं 2y को क्यों नहीं लेके गया हूं, क्योंकि अगर मैं 2y को अदर साइड पे लेके जाऊंगा तो डिवाइड में 3 ले जाना पड़ेगा, एंड 3 से जब भी हम डिविजन करते हैं तो समटाइम्स वी गेट अ प्रॉपर इंटीजर एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स वी गेट अ डेसिमल वैल्यू. राइट, जैसे 7 को अगर हम डिवाइड करेंगे 3 से तो देन वी विल गेट 2.33. तो आई एम अवॉइडिंग दैट. 2 से डिवाइड करने के केस में वो चीज अवॉइड हो जाती है, अ पॉइंट में आंसर तो आता है बट एक एक्यूरेट आंसर आ जाता है. नाउ ये माइनस 2 डिवाइड में जाएगा, माइनस 2 जब हम डिवाइड में लेके जाएंगे तो ये माइनस अगर न्यूमिरेटर में मैं सेंड कर देता हूं, ट्रांसफर करता हूं, तो ऊपर दोनों के साइन चेंज हो जाएंगे. सो दिस इज व्हाट वी गेट. आई एम गोइंग टू ड्रॉ अ टेबल फॉर दिस ऑल्सो. This time I'm going to substitute x. So मैं पहले x को 0 substitute कर रहा हूं. X को 0 substitute करने पे ये पूरी टर्म 0 होगी. We will get minus 1 by 2 which is minus 0.5. Minus 0.5. Now I'm going to substitute x is equal to 1. अगर मैं x को 1 put करता हूं तो 3 into 1 will be 3. 3 minus 1 is 2. 2 divided by 2 is again 1. I'm going to substitute x is equal to minus 1. Minus 1 substitute करने पे बनेगा minus 3 minus 1. That will become minus 4. Minus 4 by 2 is minus 2. तो ये हमने solutions find कर लिए. Now I'm going to plot these points on the same graph. First is x0, y 0.5 in negative direction. x0, y 0.5 is this. Right? Now next point is x is 1, y is 1, which is same as this point. And the next one is x minus 1 and y minus 2. X minus 1, y minus 2 will be here. So now I'm going to join these points. So we can see that ये दोनों लाइंस इंटरसेक्ट हो रही है 1-1 पे, यानी एक्स भी 1 है एंड वाई भी 1 है. अब मैं यहां पे एक बात आपको बता देता हूं, इट्स नॉट नेसेसरी कि जो दोनों लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो दोनों के टेबल में दिख रहा हो. इन दिस केस मैं देख सकता हूं यहां पे भी 1-1 है, यहां पे भी 1-1 है, तो ये वैसे देख के ही पता चल रहा था कि 1-1 जो है वो इनका कॉमन सोल्यूशन है. बट ये नेसेसरी नहीं है कि दोनों में दिखेगा, हो सकता है किसी एक में ही दिखे कॉमन सोल्यूशन बट वो कॉमन वहां पे आपको पता नहीं चलेगा, बट जब आप प्लॉट करेंगे तब दिखेगा आपको. और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही टेबल्स में वो पॉइंट आपने लिया ही ना हो जो सोल्यूशन हो. इन दैट केस मे बी लाइंस इस तरह से बनेंगी, राइट? तो आप क्या करेंगे, लाइंस को एक्सटेंड कर देंगे और जहां पे वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आपको मिल जाएगा वो होगा सोल्यूशन. नाउ इन दिस केस हमें आसानी से सोल्यूशन मिल चुका है. सो सिंस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन इज 1,1, सो देयरफॉर एक्स इज इक्वल टू 1 एंड वाई इक्वल टू 1 इज द सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशंस, राइट? सो दिस इज ग्राफिकल मेथड. आई होप ये आप सबको क्लियर हो गया होगा, राइट? सो नाउ वी आर मूविंग ऑन टू आर नेक्स्ट मेथड. ग्राफिकल हो चुका है, अब हम एल्जेब्रिक मेथड में चलते हैं. एल्जेब्रिक मेथड में सबसे पहले मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड आपको क्लियर करवाता हूं. द क्वेश्चन इज सेम,
Now I'm going to consider one of the equations. So I'm considering equation one. From equation one, मैं किसी एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करूंगा यहां से, किसी भी एक वेरिएबल की, वो मेरी चॉइस है, तो मैं x की वैल्यू फाइंड कर लेता हूं. दिस इज एक्चुअली 3y. बेवेयर कोई भी सिली मिस्टेक ना हो जैसी अभी होने वाली थी. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ x इन टर्म्स ऑफ y. ये आपको किस इक्वेशन से मिली है? इक्वेशन वन से. नाउ आई एम गोइंग टू पुट दिस वैल्यू ऑफ x इन टर्म्स ऑफ y इन अदर इक्वेशन, राइट? मैंने ये इक्वेशन वन से वैल्यू निकाली है, तो हम इसे पुट करेंगे दूसरी इक्वेशन में. अगर मैंने यहां पे सेकंड इक्वेशन का यूज किया होता, तो देन आई वुड हैव पुट दैट इन फर्स्ट इक्वेशन. नाउ आई एम गोइंग टू पुट द वैल्यू ऑफ एक्स इन इक्वेशन टू, क्योंकि मैंने फर्स्ट में से वैल्यू फाइंड की थी, तो सेकेंड में पुट कर रहा हूं. नाउ सेकेंड वन इज 3x - 2y = 1. तो मैं x के प्लेस पे ये वैल्यू 5 - 3y / 2 ये सब्स्टिट्यूट कर रहा हूं. x के साथ मल्टीप्लाई में 3 भी है, आगे -2y = 1. सो ये हमारे पास बचा है. अब इसके बाद आगे क्या होगा? अब आगे सिंपल अलजेब्रा है, हमें सॉल्व करना है. वी गोइंग टू टेक एलसीएम, वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाई दिस 3 इन द ब्रैकेट. सो 3 5 15, then 3 into minus 3y will become 9y, upon me you can see 2 hai. So if I take LCM of 2 and 1, then it becomes 2, then 2 into minus 2y will become minus 4y equals to 1. Now ye dono like terms hai, that means they can be solved. So 9y minus 4y is minus 13y. Now 2 will be cross multiplied to other side, that will become 2. Then ye 15 hum other side pe leke jayenge. 15 will be subtracted from 2. 2 minus 15 is minus 13. Then we will divide this term by minus 13. So definitely we will get y is equal to 1. Now ye hamare paas proper value aayi hai. Ise dono mein se kisi bhi equation mein aap substitute kar sakte ho. Ab koi bhi यहां पे आप पे रिस्ट्रिक्शन नहीं है. यहां पे रिस्ट्रिक्शन थी, जिस इक्वेशन से वैल्यू निकाली थी वो अदर इक्वेशन में डालनी है. बट नाउ वी हैव गॉट द प्रॉपर वैल्यू. ये प्रॉपर वैल्यू किसी में भी डाल सकते हैं. सो आई एम गोइंग टू यूज इक्वेशन वन. इक्वेशन वन में हमारे पास है 2x + 3y = 5. नाउ वाई के प्लेस पे आई एम गोइंग टू सब्स्टिट्यूट 1. सो 3 × 1 विल बिकम 3. तो ये 3 उधर जाके 5 में से माइनस होगा, तो x की वैल्यू 2 आ जाएगी. अब ये 2 डिवाइड में जाएगा, तो x की वैल्यू 1 आ जाएगी, राइट? सो देयरफॉर x इज इक्वल टू 1 एंड y इज इक्वल टू 1 इज द सॉल्यूशन. तो यही सॉल्यूशन हमारा ग्राफिकल मेथड में भी आया था, तो वी आर श्योर दैट ये एकदम करेक्ट सॉल्यूशन है. चलिए, तो ये सब्स्टिट्यूशन मेथड था. आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा. नेक्स्ट मेथड इज एलिमिनेशन मेथड. नाउ द वर्ड एलिमिनेशन मींस कि आपको कोई एक टर्म एलिमिनेट करनी है, यानी कि हटानी है. वो कौन सी टर्म एलिमिनेट करेंगे? किसी एक वेरिएबल वाली. आप चाहें तो कांस्टेंट को भी कर सकते हो, बट कांस्टेंट को रिमूव करके कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास अभी भी दोनों वेरिएबल्स बचे रह जाएंगे. तो अगर आप किसी एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करना चाहते हो, तो इट इज वेरी मच नेसेसरी कि आप अदर वेरिएबल को एलिमिनेट करें, हटाएं वहां से. तो वो हटाने का प्रोसीजर आपको मैं अभी बता रहा हूं. सी व्हाट डू वी हैव? वी हैव 2x + 3y = 5 एंड देन 3x - 2y = 1. सो अगर मुझे x एंड y वाली कोई एक टर्म एलिमिनेट करनी है, तो उसके लिए जरूरी है कि हम दोनों के कोफिशियंट्स को सेम करें दोनों इक्वेशन में. जैसे x का कोफिशियंट यहां पे 2 है, यहां पे 3 है, तो दोनों को सेम करना जरूरी है अगर मुझे x वाली टर्म को यहां से हटाना है. अब कैसे हटाएंगे? जो फर्स्ट इक्वेशन में, दिस इज सेकेंड इक्वेशन, दिस इज फर्स्ट इक्वेशन, जो फर्स्ट इक्वेशन में x का कोफिशियंट है, सेकेंड इक्वेशन को आप उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे. ठीक है? फर्स्ट यू हैव टू डिसाइड कि आप किसको एलिमिनेट करने वाले हो. आई हैव डिसाइडेड कि x के टर्म्स को मैं एलिमिनेट कर रहा हूं. वैसे y को भी अगर मैं एलिमिनेट करता, तो दोनों नंबर्स का कॉम्बिनेशन सेम ही है, तो
तो कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा फर्क नहीं आएगा. सो नाउ फर्स्ट इक्वेशन में x का कोफिशियंट इज 2, सो वी आर मल्टीप्लाइंग द सेकेंड इक्वेशन बाय 2, एंड इन सेकेंड इक्वेशन द कोफिशियंट ऑफ x इज 3, सो वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाई फर्स्ट इक्वेशन बाय 3. नाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व solving equation 1 and 2 on multiplying first equation by 3, so that will become 3 into 2 6x, then 3 into 3y will be 9y, then 3 into 5 will be 15. Now second equation ko 2 se multiply kar rahe hain, 2 3 the 6, then 2 into minus 2 will become minus 4, and then 2 to the 2 1 the 2. Now x ko eliminate karna hai, तो x एलिमिनेट तभी होगा अगर इन दोनों के साइंस जो है वो ओपोजिट होंगे. यहां पे दोनों टर्म्स के साइन पॉजिटिव है. अगर हमने y का कोफिशियंट सेम किया होता तो इन दैट केस उनका साइन पहले से ही ओपोजिट होता, तो हमें सीधा कैंसिल करना था. नाउ वी कैन नॉट कैंसिल इट डायरेक्टली, तो क्या करेंगे हम, सेकेंड वाली इक्वेशन का सभी का साइन चेंज कर देंगे. और यह भी जरूरी नहीं है कि आप सेकेंड का ही चेंज करना है, आप फर्स्ट का भी चेंज कर सकते हो, बट किसी एक का ही चेंज करना. तो मैं सेकेंड इक्वेशन की सभी टर्म्स का साइन चेंज कर रहा हूं, यानी कि मैं दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं. अगर साइन ओपोजिट होते तो दोनों इक्वेशन को ऐड करते. सो नाउ वी आर सब्ट्रैक्टिंग दीज टू इक्वेशंस. तो सब्ट्रैक्ट करने के लिए साइन चेंज करना होगा. ये पॉजिटिव वाला नेगेटिव बन जाएगा, ये नेगेटिव वाला पॉजिटिव बन जाएगा, और ये पॉजिटिव वाला नेगेटिव बन जाएगा. तो आप देख सकते हैं ये कैंसिल हो जाएगा. देन 9y प्लस 4y विल बिकम 3y, then 15 minus 2 will become 13, then ये 13 divide में जाएगा, तो y की value 1 आ जाएगी, right? अब ये proper value है, इसे आप किसी भी equation में substitute कर सकते हो. तो अभी last question में मैंने first में put किया था, last method में, now we are using equation 2. So equation 2 we have 3x minus 2y equals to 1, I'm going to substitute y is equal to 1 here. So y को 1 substitute करेंगे, तो ये बन जाएगा. अब नाउ माइनस टू उस साइड पे ट्रांसफर हो गए, 3 बनेगा, देन 3 विल गो इन डिनोमिनेटर, सो x की वैल्यू भी 1 आ जाएगी. सो देयरफॉर x इज इक्वल टू 1 एंड y इज इक्वल टू 1 इज द सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशंस. सो आई होप आपको एलिमिनेशन मेथड भी बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा. सो दिस वाज एलिमी Nation. राइट. तो मैं आपको ये बता दूं कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स प्रेफर एलिमिनेशन मेथड, क्योंकि ये थोड़ा सा कंपैरेटिवली शॉर्टर है बाकी सारे मेथड से, और इजी भी है. इजी वैसे सारे मेथड है, बट डेफिनेटली ग्राफिकल मेथड आप लोगों को यूज नहीं करना है अनलेस क्वेश्चन में वो पूछा गया हो कि ग्राफिकल मेथड से ही सॉल्व करिए, क्योंकि ग्राफिकल मेथड में सबसे ज्यादा काम करना पड़ेगा आपको. सो नाउ वी आर मूविंग ऑन टू आर लास्ट मेथड विच इज क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. नाउ ये मेथड जो है ये आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा. डिफरेंट तो सभी है, बट यहां पे जो आने वाले हैं वो आपको पहले उस टाइप की कैलकुलेशन आपने नहीं देखी होगी. सो दिस वन इज क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड, ऑल्सो नोन एज क्रैमर्स रूल और क्रैमर्स मेथड. ये क्रैमर्स मेथड 12th क्लास की मैथमेटिक्स से रिलेटेड है. यहां पे आप उसका शॉर्टर वर्जन पढ़ रहे हैं, तो इसलिए जो मेथड चलेगा वो आपको थोड़ा क्रैम करना पड़ेगा. ये नाम उससे नहीं बना है कि क्रैमर्स मेथड का, मीन की क्रैम करना पड़ेगा. बट क्रैम इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि आपको लॉजिक अभी क्लियर नहीं होगा कि क्यों बने हैं. सी इफ यू हैव टू इक्वेशंस, फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द मेथड, देन वी विल सॉल्व दीज टू इक्वेशंस. सो वी हैव टू इक्वेशंस, देन आपको लिखना x, और x के नीचे आपको इस अरेंजमेंट में टर्म्स लिखनी है, b1 b2 c1 c2, देन आपको इक्वल्स टू पुट करके y के नीचे यही वाली टर्म्स रिपीट करनी है, c1 c2, और फिर c के बाद क्या आता है, a b c में c के बाद दोबारा से a आता है, तो फिर से आ जाएगा a1 a2,
देन इक्वल्स टू, मैं आगे माइनस वन लिख के फिर से ये वाली टर्म्स रिपीट करनी है, ए वन ए टू एंड देन ए के बाद आता है बी, तो आगे की टर्म्स है बी वन बी टू। तो आपको ये याद रखना है कि स्टार्टिंग बी से होनी है, एक्स के नीचे बी से स्टार्ट करेंगे पहले बी वन बी टू फिर सी वन सी टू, वाई के नीचे सी वाला ही कंटिन्यू करेंगे सी वन सी टू ए वन ए टू, देन माइनस वन के नीचे ए वन ए टू बी वन बी टू। अब यहां पे एक और चीज मैं आपको क्लियर करवा दूं, अगर ये कॉन्स्टेंट वाली टर्म्स एल एच एस में ही होती, यानी सारी टर्म्स एक साइड पे ही होती लाइक दिस, अगर ये ऐसे होता इक्वल टू जीरो वाली फॉर्म में, तो मैं यहां पे माइनस वन की प्लेस पे प्लस वन पुट करूंगा, बट क्योंकि अभी यहां पे इक्वेशंस जो है उसमें इक्वल टू अदर साइड पे, तो इसलिए मैंने इक्वल टू में अदर साइड पे लिखवा दिया कॉन्स्टेंट टर्म। ऐसा नहीं है कि मैं इसको चेंज नहीं कर सकता, मैं चेंज भी कर सकता हूं, फाइव को इस साइड पे ला सकते हैं। तो अगर कॉन्स्टेंट टर्म इक्वल टू की अदर साइड पे है देन यहां पे आपको माइनस वन लगाना है, अगर सेम साइड पे है सारी की सारी टर्म्स देन इन दैट केस आपको यहां पे प्लस वन का यूज करना है, ये आप याद रखेंगे। आप कोई भी एक मेथड हर बार यूज करिए, दूसरा आपको याद ही नहीं रखना पड़ेगा। नाउ आपको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करनी है, बट एरोज नीचे से ऊपर की तरफ बनाएंगे, ऐसे ऐसे नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे नहीं, नहीं तो उससे आपको कंफ्यूजन हो जाएगी कैलकुलेशन में। नीचे से ऊपर का मतलब है ये टर्म इधर आके इससे मल्टीप्लाई होगी, तो दैट मींस फर्स्ट टर्म बन जाएगी बी वन सी टू एंड सेकेंड टर्म बनेगी बी टू सी वन, और बीच में आपको माइनस का साइन पुट करना है। अब ये क्यों हो रहा है यही मैं आपको पार्ट बता रहा था, ये 12th क्लास का एक मेथड है क्रैमर्स मेथड मैथमेटिक्स में, ये उसका शॉर्टन वे है, तो इसलिए आपको ये समझ में नहीं आ रहा। थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये डिटर्मिनेंट्स होते हैं, 12th में जाके आएंगे तो डिटर्मिनेंट से रिलेटेड पार्ट है, तो ये डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने का ये मेथड होता है क्रॉस मल्टीप्लाई करके बीच में माइनस डालना। बस मेरे ख्याल से अभी इतना ही जानना बहुत है आपके लिए, ये मेथड आपको याद रखना पड़ेगा। तो यहां पे भी देखिए एरो नीचे से ऊपर से नीचे नहीं बनाना है, उससे कैलकुलेशन रॉन्ग हो जाएंगी, आप भूल जाएंगे, नीचे से ऊपर की तरफ एरो बनाएंगे। तो ये बनेगा सी वन ए टू, देन ये बन जाएगा सी टू ए वन, और बीच में माइनस का साइन पुट करेंगे, एंड लास्टली ये बनेगा ए वन बी टू, और इधर आ जाएगा ए टू बी वन एंड बीच में माइनस का साइन आएगा। तो ऐसा करना पड़ेगा आपको, ये फॉर्म लानी पड़ेगी, और उसके बाद एक्स और वाई कैसे निकलेगा आपको एक बार वाई वाली टर्म को इग्नोर करना है, इन दोनों को सॉल्व करके एक्स फाइंड कर लेना है, यहां एक्स फाइंड हो जाएगा, जब एक्स फाइंड हो जाए तो दोबारा से यहां पे एक्स वाली टर्म को इस बार इग्नोर करना है और इन दोनों को सॉल्व करके वाई फाइंड कर लेंगे। मैं अभी आपको इसमें डेमोन्स्ट्रेट करके देता हूं यही वाले मेथड इन दिस क्वेश्चन। सो मैं सजेस्ट करूंगा कि हमेशा जब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लिखने वाले हैं तो आप पहले ए वन बी वन और सी वन एंड ए टू बी टू एंड सी टू इन सब की वैल्यूज लिख लें, क्योंकि कई बार प्लस माइनस की मिस्टेक हो जाती है आप सीधा डायरेक्ट जब कॉपी कर रहे होते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन में ए वन है टू, बी वन है थ्री और सी वन है फाइव, सेकेंड इक्वेशन में ए वन है थ्री, बी वन है माइनस टू एंड सी वन इज वन, राइट? तो ये वैल्यूज है। नाउ x के नीचे मैंने आपको बताया था किससे स्टार्ट करना है, b से, तो आ जाएगा b1 b2 आफ्टर दैट c1 c2, देन y के नीचे पहले आएगा c1 c2, राइट? यही वाली टर्म यहां पे कंटिन्यू होगी, c1 c2 के बाद आता है a1 a2 एंड लास्ट माइनस वन के नीचे a1 a2 रिपीट होगा और a1 a2 के बाद आएगा b1 b2। अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, वन इंटू थ्री विल बी थ्री, देन माइनस टू इंटू फाइव विल बी माइनस टेन, एंड रिमेंबर बीच में कौन सा साइन होता है, नेगेटिव का, तो नेगेटिव नेगेटिव आ गए हैं तो यहां पे मैं ब्रैकेट लगा रहा हूं। अब आगे चलते हैं, थ्री इंटू फाइव विल बी फिफ्टीन, वन इंटू टू विल बी टू एंड बीच में माइनस का साइन, माइनस टू इंटू टू विल बी माइनस फोर, then 3 into 3 is 9 and बीच में माइनस का साइन। तो मैं इसको सॉल्व करता हूं आगे, ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, तो 3 plus 10 will be 13, this will again be 13 and this will be minus 1 by minus 13,
तो आप ये माइनस से माइनस कैंसिल कर सकते हैं। तो ये फाइनल रेशियोज आपके पास आ चुकी है। अब इसके बाद एक्स एंड वाई कैसे सॉल्व करना है, एक बार अगर आपको एक्स फाइंड करना है तो आपको वाई वाली टर्म इग्नोर कर देनी है, ये हटा देनी है, इन दो को इक्वेट करेंगे तो बनेगा एक्स बाय 13 इज इक्वल टू 1/13, राइट। इन दो को मैंने ले लिया है, इसको इग्नोर कर दिया। नाउ ये 13 को आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा 13/13 विच इज 1, राइट। सो आफ्टर दैट आप कंसिडर कर लो इस बार एक्स की टर्म को छोड़ के बाकी की दोनों टर्म्स को। सो वी आर लीविंग एक्स वाली टर्म एंड वी हैव दिस। नाउ ऑन क्रॉस मल्टीप्लाइंग ये भी 1 आ जाएगा और यही आपका डिजायर्ड सॉल्यूशन था, रिमेंबर। सो एक्स इज इक्वल टू 1 एंड वाई इक्वल टू 1 इज द सॉल्यूशन। तो ये मैंने आपको ग्राफिकल मेथड और उसके बाद एल्जेब्रिक मेथड के तीनों मेथड जो थे, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन एंड क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये मेथड मैंने आपको क्लियर कर दिए। आई होप आप लोगों को ये सारे मेथड समझ आए होंगे, बट आई रिकमेंड कि आप हर मेथड के एटलीस्ट 5 क्वेश्चंस, डिफरेंट क्वेश्चंस जरूर ट्राई करिए ताकि ये मेथड आपको अच्छे से क्लियर हो जाए और कोई डाउट ना रहे। बिकॉज फर्स्ट टाइम करने पे कई सिली मिस्टेक्स भी होती हैं, देर आर सम चैलेंजेस जो आपको सिर्फ देख के नहीं समझ आते, बट वेन यू प्रैक्टिकली डू दोज क्वेश्चंस तब आपको क्लियर होते हैं कि यहां पे डाउट है, राइट। सो कीप प्रैक्टिसिंग एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।